देखिए यहाँ हमने डिश आउट कर लिया था। माशाल्लाह से डिज़र्ट हमारा तैयार है, बहुत ही मज़ेदार। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें फ़ीडबैक दीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।